सर्दी जुकाम के कारण या किसी एलर्जी के कारण कई लोग लगातार छींक आने से परेशान होते हैं। यह कभी भी हो सकता है और कई बार अजीब और शर्मनाक भी हो सकता है। दरअसल कई बार लोगों का शरीर और खासकर नाक और श्वसन प्रणाली बदलावों को लेकर सेंसिटिव हो जाता है, जैसा कि सुबह उठते ही हवा लगी और छींकना शुरू, या फिर किसी विशेष तरह की गंध के कारण लगातार छींक आने लगे। ये सभी बहुत परेशान करने वाले हैं क्योंकि ये आसानी से नहीं रुकते। ये आपका मूड और सुबह से की गई आपकी सारी प्लानिंग और काम को खराब कर सकते हैं। ऐसे में लोग अक्सर कुछ ऐसे उपाय चाहते हैं जिनका इस्तेमाल करने से वह तुरंत इससे रोक सकें। भले ही वो इसके लिए दवाई बाद में जाकर लें, पर उस वक्त वो छींक को कैसे भी रोकने की कोशिश करते हैं। तो हम आज आपके लिए छींक को रोकने वाले कुछ घरेलू उपाय लाए हैं जिनकी मदद से आप आसानी से छींक को रोक सकते हैं। छींक से निजात दिलाने वाले घरेलू उपचार। काली इलायची। काली इलायची रसोई में गर्म मसाला तैयार करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, पर छींक से निजात दिलाने वाले घरेलू उपचार के रूप में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तुरंत आपको छींक से राहत दिलाने में मददगार है। जब आपको लगातार छींक आए तो काली इलायची को मुंह में रखें और चबाते रहें। कुछ देर में आप महसूस करेंगे कि छींक आना बंद हो गई है। आंवला। आंवला का भारत में व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है और हमारे माता पिता और बड़ों द्वारा नियमित रूप से सेवन करने की सलाह दी जाती है। यह न केवल आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाता है बल्कि इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स भी नाक के मार्गों को साफ करते हैं, अचानक छींक से भी छुटकारा दिलाते हैं। इसलिए जब भी आपको लगातार छींक आने की परेशानी हो तो आप इसे कच्चा चबा लें या इसका जूस निकाल कर रख लें और दिन में 2 से 3 बार तक पिएं। अदरक और तुलसी। अदरक और तुलसी मिलकर एक ऐसा शक्तिशाली संयोजक बनाते हैं जो थोड़ी देर में ही सर्दी, खांसी और अचानक से हुई एलर्जी से लड़ने में मददगार है। 3 से 4 तुलसी के पत्तों को अदरक के एक छोटे से टुकड़े के साथ मिलाकर कूच लें और इसे अपने मुंह में रख लें। साथ ही आप इसे पानी में डालकर उबाल कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वहीं अगर आप इतना भी ना कर पाए तो इन दोनों को अपनी जेब में रखें और जब भी छींक आए तो मुंह में रख लें। इस उपाय से भी आपको छींक में राहत मिलेगी। लहसुन। लहसुन हालांकि स्वाद में तीखा और खराब लग सकता है, पर यह आपकी छींक के लिए रामबाण इलाज बन सकता है। इसमें एक विशेष सक्रिय संघटक होता है जिसे एलिसिन कहा जाता है, जो नाक की सेंसिटिविटी रोकने वाला के रूप में काम करता है। साथ ही ये एक ही समय में आपकी प्रतिरक्षा को भी बढ़ाता है। इसके लिए लहसुन की कुछ फली को चबाएं और अच्छे परिणाम प्राप्त करने के लिए उन्हें घी में हल्का सा भूनें और फिर खा लें। जिंक से भरपूर खान पान रखें। जब आपको जुकाम होता है या आप हमेशा छींक आने की परेशानी से परेशान रहते हैं तो जिंक आपका सबसे अच्छा दोस्त होना चाहिए। इसके लिए आप खाने में जिंक के पोषण से भरपूर चीजों को सम्मिलित करें। इसमें आप फलियां, नट्स और साग आदि का सेवन कर सकते हैं। वहीं ध्यान में रखने वाली यह बात है कि घरेलू उपचार आपको संक्रमण और आवर्ती छींक के मुकाबले से लड़ने में मदद कर सकते हैं, पर एलर्जी का इलाज करने के लिए उचित जांच और आहार संशोधनों की आवश्यकता होती है। इसलिए इस परेशानी से पूरी तरह छुटकारा पाने के लिए किसी आयुर्वेदिक एक्सपर्ट से जरूर सलाह लें। धन्यवाद।